तेज धूप में एक गांव पूरी तरह सूख चुका था। मिट्टी फट चुकी थी, तालाब खाली था। एक ट्रेन वहां से गुजरी। एक जवान के हाथ में आधी भरी पानी की बोतल थी। उसने सोचा, इतना सा पानी क्या करेगा, और कुछ बूंदें नीचे गिरा दी। वहीं पास एक नन्हा पंछी प्यास से तड़प रहा था। उसने उन बूंदों से अपनी प्यास बुझाई।